बारिश का मौसम है लेकिन बारिश हो नहीं रही है। मेघ आते हैं और गरज कर चले जाते हैं। चारों तरफ धूल उड़ रही है। खेती कैसे करे किसान। इसी पर मैंने एक गीत की रचना की है। हे मेघ बरस जा। गुप्ता साहब जी हे मेघ बरस जा, आनंद आएगा। जी सुनो हे मेघ बरस जा, सुनो हे मेघ बरस जा, या देव भास कर उगते ही पी लेता भूखी सारी सबनम। यह देव भास कर उगते ही पी लेता भूखी सारी सबनम। फिर धीरे धीरे चिनगारी सा, फिर धीरे धीरे चिनगारी सा, फैलाए ज्वाला का परचम, फैलाए ज्वाला का परचम। यह देव भास कर उगते ही पी लेता भूखी सारी सबनम। गृह कार्य भी पूर्ण नहीं होता, भस्मासुर बना तपा रहता। कैसे जा बाहर कार्य करें, कैसे जा बाहर कार्य करें, कैसे परिवार का पेट भरे, कैसे परिवार का पेट भरे। 10 बजते ही आंखों में, 10 बजते ही आंखों में, मानो धुंधलापन सा छा जा, मानो धुंधलापन सा छा जा। संवेदना शून्य होकर लगता, भू पर गिर प्राण निकल ना जा, भू पर प्राण निकल ना जा। मानो धुंधलापन सा हो जा, तो करने को हम सब पर उपकार, तो करने को हम सब उपकार। सुनो हे मेघ बरस जा, सुनो हे मेघ बरस जा। यह सुंदरियों का रंग रोगन, गुप्ता जी यह सुंदरियों का रंग रोगन, धुल करे धुआं, धुल करे धुआं उस पर लेपन, धुल करे धुआं उस पर लेपन। कैसे वे रूप संवार सके, कैसे वे रूप संवार सके, कैसे प्रेमी को लुभा सके। काया का पानी सोख सोख, काया का पानी सोख सोख, उसको कंकाल बनाए जा, उसको कंकाल बनाए जा। कैसे वाणी से बयां करें, कैसे वाणी से बयां करें, जब कंठ ही सूख रुधा सा जा, जब कंठ ही सूख रुधा सा जा। करने उनका कल्याण, तो करने उनका कल्याण। सुनो हे मेघ बरस जा, सुनो हे मेघ बरस जा। आगे देखिए सर। खलिहानों से उड़ता कुनाव का रेला, तन स्वेद सन स्वेद में चिपके तन से, सन स्वेद में चिपके तन से, मानो चुंबक लोहे का खेला। खलिहानों से उड़ता कुनाव का रेला, करे पीड़ा खुजली चुभ चुभ, गुप्ता साहब करे करे पीड़ा खुजली चुभ चुभ, दिखे ना राही को पथ कुछ। करे पीड़ा खुजली चुभ चुभ, दिखे ना पथ राही को कुछ। रात्रि हो बेचैनी क्षण क्षण, रात्रि हो बेचैनी क्षण क्षण। मंथ जो चंचल, मंथ जो चंचल रहता हर पल, मंथ जो चंचल रहता हर पल। वही औषधि बनता जा, वही औषधि बनता जा। तो करने को मुझ पर उपकार,
गुप्ता साहब, जी। तो करने को मुझ पर उपकार, सुनो हे मेघ बरस जा, सुनो हे मेघ बरस जा। जहां देखो वहीं ज्वर ताप से, अगला छंद देखें आप, जी। जहां देखो वहीं ज्वर ताप से पीड़ित ही सब दिखते, जहां देखो वहीं ज्वर ताप से पीड़ित ही सब दिखते, भयंकर लू के कारण से, भयंकर लू के कारण से चराचर जीव सब मरते, चराचर जीव सब मरते। कहीं कोई तड़पता प्यास, गुप्ता साहब, जी। कहीं कोई तड़पता प्यास, तो कहीं बेसुध हो गिर मरता, जंतु में मौत तो मरते, जंतु पे मौत तो मरते ही, वनस्पति जंगलों संग, वनस्पति जंगलों संग राख के ढेरों सा दिखता, वनस्पति जंगलों के संग राख ढेरों बना दिखता। अभी तुम आसरा देने, हे मेघ, अभी तुम आसरा देने बन के भगवान बस आजा, अभी तुम आसरा देने बन के भगवान बस आजा। तेरे एहसान को हम सब, तेरे एहसान को हम सब ऋणी रह कर जियूं, ऋणी रह कर जियूं। किया ऐसा तुझसे वादा, किया ऐसे तुझसे वादा, अब न बन तू इतना निष्ठुर, गुप्ता जी, अब न बन इतना तू निष्ठुर, विवशता पर तरस खा जा, अब न तू बन इतना निष्ठुर, विवशता पर तरस खा जा। सुनो हे मेघ बरस जा, सुनो हे मेघ बरस जा, सुनो हे मेघ बरस जा। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय। मैं डॉक्टर उमेश चंद्र मिश्रा, धन्यवाद।